नमस्कार दोस्तों, 1.25 लाख लोगों को जो फ्री एक्यूप्रेशर की ट्रेनिंग हमने प्रोवाइड करनी है, उसी कड़ी में हम आगे बढ़ते हुए आज बात करते हैं नोज रिलेटेड प्रॉब्लम की। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहां नाक से संबंधित जिनको खर्राटे आते हैं, जिनका नाक बंद रहता है, जिनका नाक हमेशा बहता रहता है यानी जुकाम लगा रहता है, या ऐसे लोग जिनको एलर्जिक रेनाइटिस है, छींकें आती रहती हैं रोज ही और उन्हें एंटी एलर्जिक मेडिसिन का सहारा लेना पड़ता है, आज की यह वीडियो उन सभी लोगों के लिए है। किसी के नाक में पॉलिप बन जाता है और किसी को नाक में इरिटेशन होती रहती है। जरा सा धुआं, जरा सा धूल, कुछ भी परफ्यूम, कोई खुशबू नाक में लग जाए तो छींकें आनी शुरू हो जाती हैं। लॉन्ग टर्म में यह प्रॉब्लम एलर्जिक ब्रोंकाइटिस और एलर्जिक अस्थमा में भी कन्वर्ट होने के चांसेस रहते हैं। तो दोस्तों, किस तरह करेंगे एक्यूप्रेशर में इन सभी समस्याओं का इलाज, आज हम इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक गुजारिश फिर से करूंगा कि चूंकि हमने 1.25 लाख लोगों को फ्री एक्यूप्रेशर सिखाना है, तो इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करिएगा ताकि वे लोग भी इस एक्यूप्रेशर के दिव्य ज्ञान का लाभ उठा सके। दोस्तों, सबसे पहले हमें क्या करना है, 2 स्टार मैग्नेट लेंगे और एक डॉक्टर टेप पर, ये डॉक्टर टेप ली और इस पे 1 और 2 स्टार मैग्नेट लगाएंगे। इसमें ध्यान रखना है, जो सिल्वर साइड, जो चुभने वाली साइड है, वो स्किन को टच होगी। ये जो अंगूठा है, इसके सेंटर में आपको वर्टिकली यह 2 मैग्नेट लगाने हैं। यह हो गया आपका पहला काम। एक दिन इसे लेफ्ट हैंड में लगाइएगा और दूसरे दिन राइट हैंड में लगाइएगा। ऑल्टरनेटिवली इनको अपने हाथों पे यूज करते रहिएगा। ये एक चरण हो गया। अब क्या करना है, आपको मेथी के दाने लेने हैं। मेथी के दाने, जिन्हें हम मेथरे भी कहते हैं, इन्हें आप एक लाइन से इस तरह टेबल पर बिछा लेंगे और टेबल पर बिछाने के बाद डॉक्टर टेप लेकर इस पर जब आप ऐसे लगाएंगे तो यह आपको दोनों हाथों की रिंग फिंगर के मिडिल जॉइंट पर बांधनी है। राइट एंड लेफ्ट दोनों हाथों की रिंग फिंगर के मिडिल जॉइंट पर बांधनी है। इस तरह से मेथी की रिंग बनेगी और दोनों हाथों की रिंग फिंगर के मिडिल जॉइंट पर आपको इसे बांध देना है। यह हो गया सेकंड पड़ाव। 2 काम हो गए। तीसरा काम आपने क्या करना है, डॉक्टर टेप लेंगे आप और डॉक्टर टेप लेकर आपको 3 बॉल मैग्नेट एक हाथ पे लगाने हैं। मैं उनकी पूरी एग्जैक्ट आपको लोकेशन समझाते हुए ये पॉइंट लगाऊंगा ताकि आपको दिक्कत ना आए। देखिए, एक पॉइंट लगेगा जो आपकी मिडिल फिंगर है, इसमें यहां पे, और ये येलो मैग्नेट विजिबल रहेगा। देखिए, येलो मैग्नेट ऊपर दिख रहा है, ये आपकी मिडिल फिंगर पर लगा है, इंडेक्स फिंगर वाली साइड। दूसरा मैग्नेट लगेगा फिर भी मिडिल फिंगर पर और इसमें भी येलो साइड विजिबल रहेगी। ये दोनों मैग्नेट एक सीध में, एक लाइन में लगे हुए हैं। एक इस जोड़ से ऊपर और दूसरा इस जोड़ से हल्का सा नीचे। तीसरा मैग्नेट जो लगेगा वो, ये दोनों मैग्नेट लगे इंडेक्स फिंगर वाली साइड, तीसरा मैग्नेट मिडिल फिंगर पर ही रिंग फिंगर वाली साइड, इस जगह पे लगेगा। और ये तीसरा पॉइंट जो लगा है, ये यहां पर देखिए, येलो मैग्नेट विजिबल। तो ये 3 मैग्नेट जो लगाने हैं, तीनों के तीनों मिडिल फिंगर पर लगाने हैं। ये मैं तीनों मैग्नेट दूसरे हाथ पे भी लगा के दिखा रहा हूं। देखिए, ये इंडेक्स फिंगर वाली साइड है, तो पहला मैग्नेट यहां लग गया, येलो साइड विजिबल है। दूसरा मैग्नेट उसी की सीध में, मिडिल फिंगर में ऊपर को लगेगा, ये दूसरा मैग्नेट लग गया। और तीसरा मैग्नेट रिंग फिंगर वाली साइड, इस साइड को लग जाएगा। ये रिंग फिंगर वाली साइड पे ये तीसरा मैग्नेट लग जाएगा। ये तो 3 येलो मैग्नेट विजिबल मिडिल फिंगर पर लगाए,
दोनों रिंग फिंगर के मिडिल जॉइंट पे मेथी की रिंग बांधी और अंगूठे पर सेंटर में देखिए 2 स्टार मैग्नेट लगाए। यह एक दिन एक हाथ में और दूसरे दिन दूसरे हाथ में लगाने हैं। लेकिन जो मेथी की रिंग और 3 येलो मैग्नेट बताए, ये दोनों हाथों पे डेली बेसिस पे लगाने हैं। दोस्तों, जो मैंने यह उपचार बताया, अब एक वर्ड कहा जाए तो हम कह सकते हैं ये श्योर शॉट ट्रीटमेंट है। किसका? जिनको छींकें आती रहती है, जिनका नाक बहता रहता है, जिनको जुकाम लगा रहता है, जिनका नाक बंद रहता है और उनको अलग अलग दवाइयां डाल के अपने नाक को खोलना पड़ता है। ध्यान यह रखिएगा, अगर आप चाहते हैं कि आपका उपचार सटीक हो, परमानेंट हो, तो उपचार को लगातार 1-1.5 महीना करना चाहिए, ताकि आपकी इम्यूनिटी, आपका रेजिस्टेंस बढ़ जाए। लोग जुकाम लगने को बहुत छोटी समस्या समझते हैं, लेकिन अगर आपको बार बार जुकाम लग रहा है, बार बार छींकें आ रही है, नाक बंद रहता है, आपको दवाइयां लेनी पड़ती हैं, इसका मतलब आपकी ओवरऑल इम्यूनिटी, आपकी डिफेंसिव एनर्जी कम है। तो इससे आपकी ओवरऑल लॉन्ग टाइम में शरीर की जो जीवनी शक्ति है वो घटती जाती है। तो इस उपचार से आप अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा सकते हैं, अपनी जीवनी शक्ति को बढ़ा सकते हैं। मैं पुनः निवेदन करूंगा, चूंकि हमने 1.25 लाख लोगों को फ्री एक्यूप्रेशर सिखाना है, तो जितने लोग भी हमारे फ्री एक्यूप्रेशर ग्रुप में ज्वाइन नहीं हुए हैं, वो अपना व्हाट्सएप नंबर हम लोग के साथ शेयर कर सकते हैं, हमारे नंबर्स पे कॉल करके प्रोवाइड कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट jagmohansachdewa.com, उस पे फ्री एक्यूप्रेशर ट्रेनिंग में एनरोल कर सकते हैं। आफ्टर कंप्लीशन ऑफ ट्रेनिंग उनको इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ऑल्टरनेट साइंस का ऑनलाइन सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतनी जानकारी के साथ मैं जगमोहन सचदेवा आप सबसे विदा लेता हूं। नमस्कार।